قصدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے ناظرین کرام حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں سیدنا الشاہدو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار حق و صداقت کی گواہی دینے والے درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر حضرت یعلا بن مرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں اللہ اس شخص سے محبت کرتا ہے جو میرے حسین سے محبت کرتا ہے ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاں تشریف فرما تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چشمان مقدس سے آنسو رواں تھے میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج کیا بات ہے آپ اتنے غمگین کیوں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے جبرائیل امین نے عالم بیداری میں بتایا کہ میرا یہ بیٹا حسین عراق کی سرزمین میں شہید کر دیا جائے گا میں نے کہا اے جبریل مجھے اس زمین کی مٹی لا کر دکھاؤ جہاں میرے پیارے حسین کو شہید کر دیا جائے گا پس جبرائیل گئے اور مٹی لا کر دکھا دی کہ یہ اس مقتل کی مٹی ہے جہاں میرے پیارے نواسے حسین کو شہید کیا جائے گا ناظرین کرام آج کا ہمارا موضوع ایسا ہے جس کو بیان کرنے کے لیے بھی بہت مضبوط دل کی ضرورت ہے اور یہ آج وہ واقعہ جو تاریخ میں عشق و محبت کی اور اسار اور قربانی کی اور شہادت عظمیٰ کی جو عظیم تاریخ رقم ہونے جا رہی تھی یا اگر میں یوں کہوں کہ کربلا مقدس کا جو واقعہ ہے اس کی جو کتاب ہے اس کا باب اول آج سے شروع ہوتا ہے اس کا دباچہ اور اس کی پہلی سطریں آج لکھنی شروع ہوئی تھی ناظرین 8 ذی الحجہ آج
और ये वो दिन है जब यजीद ने एक प्लान बनाया था, एक मंसूबा बनाया था कि हज के मौका पर, उस ज़माने में भी बहुत रश होता था, उसने सोचा कि मैं वहाँ पे कमांडो भेजता हूँ, बहुत ज़्यादा रश होगा, और ख़ून में भुजा के अपने खंजर भेजे कि वहाँ इमाम पाक को शहीद कर दिया जाएगा और पता नहीं चलेगा कि किसने उनको मारा है। लिहाजा ये मंसूबा उसने अपना तैयार कर लिया था। क्यों? वो इसलिए कि जब वलीद मदीना मुनव्वरा का अमीर था, उसको पहले उसने हुक्म दिया था कि इमाम आली मकाम को मेरे हक़ में बैत लो उनसे, लेकिन इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सय्यदुश्शुहदा के दस्ते पाक कैसे एक पलीद इंसान की बैत कर सकते थे और कैसे वो राह अजीमत को छोड़ सकते थे? राह अजमत और राह अजीमत जो है उनका तो यही रास्ता था। मदीना मुनव्वरा से इमाम आली मकाम मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ ले गए और वहाँ बाज़ रवायात के मुताबिक 4 माह 10 दिन और बाज़ 4 माह 6 दिन के हमें जो है फिगर्स मिलते हैं, वहाँ मक्का मुकर्रमा में क़याम किया और शेब अबी तालिब में भी आप काफ़ी अरसा वहाँ मुकीम रहे। तारीख अपने आप को दोहरा रही थी कि हक व बातिल के मार्कों में ये तकलीफ़, ये मसाइब, ये आलाम जो आते हैं, जो हक की खातर जीते हैं, मरने से कभी डरते हैं जिगर, जब वक्त शहादत आता है दिल सीनों में रक्षा होते हैं, और मंजिल हक व सदाकत में जो काम आते हैं ऐसे लोगों के ही तारीख में नाम आते हैं। इमाम आली मकाम समझ गए थे कि अगर खुदा न खास्ता यहाँ मेरी शहादत हो गई तो मुसलमानों में खून की वो नदियाँ बहेंगी जो क़यामत तक फिर रुक नहीं सकेंगी, आपस में लोग लड़ पड़ेंगे। आपने सब दुनिया जो थी वो अल्लाह के घर की तरफ 8 ज़िलहज को इकट्ठी हो रही थी, और सय्यदुश्शुहदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहज़ादा उस दिन मक्का मुकर्रमा से निकल रहा था। उनकी कल्ब की कैफियत, उनके गम की कैफियत क्या होगी जो सुन के अहले दिल के दिल कांप जाते हैं। वहाँ से इमाम आली मकाम की रवानगी हुई और फिर जिस हालत में वो अपनी नानी जान के बारगाह में जाके उन्होंने हाज़िरी दी है, सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बारगाह में जिस तरह वो जाके हाज़िर हुए हैं, वहाँ से जिस तरह अलविदाई सलाम किया है, और वो सारे वाक़ियात जो हैं उसकी तफसील तो आज मेरे स्कॉलर्स बयान करेंगे। नाज़रीन इकराम, आज आपकी मक्का से रवानगी हक व सदाकत का परचम थामे हुए इमाम आली मकाम का वो जो ख़ानदान था सारा, वो कितने अफराद थे वहाँ से जो निकल के गए थे, 72 जानिसार साथ लिए हुए 19 अफराद का ये नूरी काफिला जो था ये वहाँ से रवाना होता है और मुख्तलिफ मनाजिल तय करता हुआ, 18 मंजिलें तय करता हुआ 23 दिन से मक्का से लेकर करबला तक पहुँचते हैं। वहाँ क्या क्या उनको अहवाल पेश हुए, रास्ते में क्या क्या उनको इतलात मिली, इस सब पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं आज जानी पहचानी हमारे मुल्क की इल्मी शख्स जनाब प्रोफेसर डॉक्टर सैयद मोहम्मद कमर अली साहब, सीनियर उस्ताद हैं एक यूनिवर्सिटी के, उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब मुफ्ती फारूकुल कादरी साहब, आप इनसे भी वाकिफ़ हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब पीर कमरुशकूर अहमद साहब, रूहानी शख्सियत हैं और अदीब हैं और कालम निगार हैं 92 न्यूज़ जो डेली है अखबार हमारा। और आखिर में नाज़रीन इकराम, मैं आपको मनकबत बारगाह इमाम पाक में पाकिस्तान के सीनियर तरीन नात खान अलहाज अख्तर हुसैन कुरैशी की आवाज़ में सुनवाऊँगा। इब्तदा कर रहा हूँ जनाब डॉक्टर प्रोफेसर सैयद मोहम्मद कमर अली साहब से। सैयद साहब, दो शेर ना आपको सुना दूँ शुरू होने से? जी जी, बिस्मिल्लाह। ऐसे मेरे दिल में मचल रहे हैं और फिर वो बात बनेगी नहीं। हाँ निगाह गौर से देख ए गरोह मोमिनीन, हाँ निगाह गौर से देख ए गरोह मोमिनीन, जा रहा है करबला खैरुल बशर का जानशीन। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। आसमां है लर्जा बर अंदाम जुम्बश में जमी, फर्श पर है साया अफगन शाह परे रूहुल अमी। जी सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो नवासे हैं कि जिनके बारे में कुरान करीम ने
उनको इब्न रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करार दिया जी। और गाय साहब, आज जिस लिहाज से हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो एक तारीख़ी पहलू है, वाक़िया करबला को और जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शख्सियत को लोग महज तारीख़ी तनाजुर में देखते हैं, और तारीख़ी तनाजुर में देखने के बाद ये कहकर वो किस्सा कोताह कर देते हैं कि ये एक तारीख़ी वाक़िया है और इनके बारे में हमारे जो एतिकादात या इनके बारे में जो हमारी मोहब्बतें हैं वो तो तारीख़ से वाबस्ता हैं, और ये कह के वो किस्से को लपेटने की कोशिश करते हैं। लेकिन अहले इस्लाम इस वाक़े पर क्यों ज़्यादा ज़ोर देते हैं, इसकी तफसीलात को क्यों बयान करते हैं, इसके फ़िक्री पस मंज़र पर गौर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वाक़या करबला हुआ, उधर से भी बहुत से वो लोग थे कि जो कलमा पढ़ते थे, दीन का दावा करते थे, नमाजी थे, दीनदार थे और इल्म की खिदमत करने वाले लोग कहलाते थे, और एक पूरा मुकम्मल ग्रोह खामोशी से इस वाक़े को देख रहा था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपने भी फरमाया कि 72 तन थे, और बाकी लोग किधर थे, उम्मत का बाकी हिस्सा, और यहाँ से टोटल 91 थे, 91 72 जानिसार और 19 जो थे वो नूरानी वजूद। गाय साहब, आप 91,000 भी कर लीजिए, बाकी जमहूर तो एक तरफ थे, और लोग मुसलमानों के दिलों में एक अजीब तरह का शायबा पैदा करते हैं। वो कहते हैं एक तारीख़ी वाक़या है, नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये नवासा कि जिसकी दीन में आइनी हैसियत का तायुन कुरान करीम से किया गया है, ये बात ज़रूर जहन में रखनी चाहिए। हम मक्का से रवानगी की बात करते हैं, ये तारीख़ का हिस्सा है, इसकी तफसीलात बयान करते हैं, क्यों बयान करते हैं, और बहुत कम अफराद हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा आए मदीना तय्यबा से, मदीना तय्यबा में उनको ठहरने नहीं दिया जा रहा था, यजीद ने कहलवा के भेजा। आपको मालूम है कि 9 साल पहले यजीद के तख्त आरा होने से पहले उसके वालिद ने बैत ली, और उस पर भी सहाबा के जो अकाबिर सहाबा थे उनके जो साहबजादे हैं उनमें अब्दुल्ला इब्न उमर हैं, अब्दुल्ला इब्न अब्बास हैं, और अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर हैं, अब्दुल्ला बिन जाफ़र, अब्दुल्ला इब्न जाफ़र, अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर, ये वो लोग थे कि जिन्होंने यजीद की बायत से कतई तौर पे इनकार कर दिया। यजीद का फिस्क व फजूर बिल्कुल अलानिया था। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कोई ख़ानदानी झगड़ा नहीं है, ना खिलाफत का है, ना इक्तदार का है। अल्लाह ताला ने इंसानी मुआशरे को हुजूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से जो खैर की बुलंदी अता फरमाई थी उसमें शराब को बंद किया गया, बदकारी को रोका गया, एक सहले इंसानी मुआशरा वजूद में आ चुका था, और जनाब सैयदना अली करम अल्लाह वजहुल करीम तक वो माशरा बहुत ज़्यादा खैर का माशरा था। उसके बाद खिलाफत इस्लामिया मुलूकियत में बदली, और फिर यजीद के किरदार को सारी दुनिया जानती थी। एक मौका ऐसा भी आया, तारीख़ में ये मौजूद है कि जब वो हज करने के बाद वापस आया तो उसकी मुलाकात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से हुई। ये वाक़या ज़रा तफसील से मैं आपसे सुनूँगा। मुफ्ती साहब, सारी दुनिया मक्का शरीफ आ रही है, इमाम पाक मक्का छोड़ रहे हैं, एक ख्याल जहन में आता है कि वहाँ अगर आप ऐलान फरमा देते और कहते कि भाई यजीद की ये साजिश है और मक्का मुकर्रमा में, तो यजीद के लिए मुश्किल हो जाता कंट्रोल करना। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। गुफ्तगू से कबल, हाँ, आप चूँकि रिसेंटली हांगकांग और चाइना के तबलीगी तालीमी तरबियती और तदरीसी दौरे से वापस आए हैं, अल्लाह ताला आपके इस कामयाब दौरे को कबूल फरमाए और इसके वहाँ के रहने वाले मुसलमानों को फवायद नसीब फरमाए। आमीन। हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का 8 ज़ुलहज योम तरविया को मक्के से करबला की तरफ सफ़र इख्तियार करना और बिलखसूस इसी दिन ही यहाँ से रखते सफ़र बांधना, ये ऐसा दिल दोज वाक़या है जिसको पढ़कर आंखें नम हो जाती हैं। ठीक। और
करबला की तारीख में दो मौके ऐसे हैं जो बड़े ही नाकाबिले फरामोश और जोहरा गुदाज हैं। उनमें से पहला मौका मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकर्रमा से रवानगी है और दूसरा 10 मुहर्रमुल हराम शरीफ की जो कयामत बापा हुई है वो है। मक्का मुकर्रमा में जब आपने कयाम फरमाया तो उस दौरान अहले कूफा की जानिब से हज़ारों खतूत आए और फिर कूफा के आमाईदीन सरदारान वो ख़ुद बनफसे नफीस आए और आपको यजीद के जुल्म व सितम उसकी बादामालियों की ख़बर पेश की और फिर अपनी हिमायत और अपनी वफा का यकीन दिलाते हुए और अहले कूफा की कल्बी प्यास आपके सामने पेश की कि आप तशरीफ़ लाएँ और उनके सीनों के बंजर सहराओं में इल्म व हिकमत के और इरफान की बारिश बरसाएं। ठीक। आपको जब उन्होंने ये सारी गुजारिशात पेश की और आपने जाने का इरादा फरमाया, ये जब आप मक्का में तशरीफ़ लाए रजब में और फिर मक्का में से फिर आपने जब जुलहज तक क़याम किया, ये उस दौरान 4 माह और 10 दिन या 4 माह से कुछ ज़ायद दिन के दौरान का ये सारा मामला है। अकाबिर सहाबा इकराम ने आपको बारहा अर्ज़ की, हुजूर अहले कूफा वफादार नहीं हैं, आपको धोखा देंगे, आपने वहाँ नहीं जाना। लेकिन जब कूफा वाले ख़ुद भी आ गए तो आपने एक फ़ैसला ये किया कि हज़रत इमाम हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला को कूफा भेज के वहाँ के हालात का जायज़ा ले लेते हैं, जैसे उनकी रिपोर्ट होगी हम उसके मुताबिक फिर सफ़र का इरादा करें। ठीक है। ख़त उनका आ गया और रिपोर्ट पॉजिटिव थी कि यहाँ के लोग आपके आने के लिए बड़े बेताब हैं और उन्होंने आपके लिए मेरे हाथ पर बैत भी की, आप तशरीफ़ लें। बराए रास्त भी तो बड़े खतूत लिखे उन्होंने। जी मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि बराए रास्त खतूत भी आए और वो ख़ुद भी आए और इमाम अच्छा। साहब की बारगाह में अर्ज़ की कि आप तशरीफ़ लें। ठीक। जब ये सारे हालात हो गए वो उस वक्त तक सिंसियर थे वो लोग, उस वक्त तक सिंसियर, बाद में खौफ से बदले, खौफ से बदले। इब्ने ज़ियाद के आने के बाद हालात में तब्दीली आई, कूफा वाले डर गए और फिर जो फरजदक शायर ने कहा था कि उनके दिल आपके साथ हैं तलवारें यजीद के साथ। अच्छा, मक्का मुकर्रमा में एक तो ये वजह थी कि आपने जाने का इरादा कर लिया, फिर इसके अगले में टर्म में ये बताऊंगा कि और भी इसकी वजूहात थी। अच्छा, बात ये है कि इस दौरान आपको खबर पहुंची, फिर आप अगली टर्म में बताएं, मैं पीर साहब से कुछ ये तो आपको पता है स्पेशलिस्ट भी हैं इस सब्जेक्ट में, अथॉरिटी हैं जी, ये करबला पे अथॉरिटी समझा। पीर साहब, रास्ते दो हैं कसामे अजल ने बनाए हुए, एक है तरीका तदबीर का और एक है तकदीर का। तारीख आलम जब हम पढ़ते हैं, सारी दुनिया की तारीख, तारीख इस्लाम पढ़े, हमेशा देखा यही है कि तकदीर जो है वो तदबीर पे गालिब आती है, ये ऐसा ही है। और यहाँ भी मुझे ऐसे ही लगता है कि तकदीर गालिब रही है हर हर मकाम, हर हर मंजिल पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत खूबसूरत आपने इंट्रो से आगाज़ किया और दोनों मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों ने बहुत ही उम्दा खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई। बिलाशुबा ऐसा ही है कि तकदीर हमेशा तदबीर पर गालिब आती है, क्योंकि उस पाक ज़ात का एक फ़ैसला होता है, उसका एक अमर होता है। हम यहाँ इस हकीकत को बयान करने जो कर रहे हैं, इसको तारीखी तनाजुर में देखने के साथ साथ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़मत का और उनकी शख्सियत का जो एक ख़ास पहलू है उसको पहले ज़रा देखें तो समझना और आसान हो जाएगा। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस अजीम कबीला के फ़र्द फरीद हैं जिस कबीला की शान ये है कि अगर ख्वाब में भी हुक्म आ जाए तो अपने बेटों को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए चल पड़ते हैं। क़ाला या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुक फ़ानज़ुर माज़ा तरा, बेटा कहता है क़ाला या अबत फ़अल मा तुमर सताजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस्साबिरीन। एक अहम नुक्ता मैं यहाँ अर्ज़ करना चाहूँगा, जो हुजूर सैयद दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ख्वाब में हुक्म हुआ बाप तैयार बेटा तैयार, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के विलादत पाक के साथ ही शहादत की खबरें आना शुरू हो जाती हैं और वो शहादत की खबरें हुजूर
छुपाते नहीं हैं बल्कि उसको बयान करते हैं। सहाबा इकराम में भी अभी हमने इरशाद फरमाया, सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान में भी, अज़वाज मुतहरात में, सहाबियात में कोई शख्सियत आका से ताल्लुक़ रखने वाली ऐसी न थी जिसे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इस अजीम शान का पता न था। अब जिस कबीला के मैंने अर्ज़ किया ये फ़र्द फरीद हैं, जब उनकी शान ये कि ख्वाब में इशारा हो तो वो बेटे लेकर चल पड़ते हैं, जहाँ दिन के उजाला में हुजूर से ये दे दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ऐलान फरमाएं कि मेरा ये बेटा शहीद होगा, तो फिर उस बात को निभाना जो है वो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़िम्मेदारी बनती है या नहीं बनती। बार बार हज़रत अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र पूछते हैं, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास पूछते हैं कि क्यों जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं। सब कह रहे हैं कि कूफ़ी बादहद हैं, बेवफा हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हज़रत मौला अली मुर्तज़ा की खिलाफत के दरमियान वहाँ वक्त गुजारा है। वो ज़्यादा नफ्सियाती एतबार से समझते हैं कि कूफा की सरजमीन किस किस्म की है। इस हकीकत से उनसे ज़्यादा वाकिफ कोई दूसरा नहीं हो सकता। मंजिल कूफा न थी, मंजिल वो शहादत गाह थी जिसकी खबर हुजूर रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी। आपका सफ़र उस तरफ था और जब ये सहाबा किराम अलैहिम रिदवान और आपके करीबी साहब ये खबरें तो हदीस मुबारका में आ चुकी थी, शहादत की खबरें, इसके बावजूद फिर सहाबा किराम रोक रहे थे ना, फिर भी वो एक तदबीर तो कर रहे थे। मैं उसी की बात बच जाए इसे हम मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। अब रही ये बात दूसरा पहलू, ये सारे रिश्ते में भी करीबी हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रिश्ते में बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न जाफ़िर रिश्ते में बहनोई हैं, चचाजाद हैं, लेकिन सारे रोक रहे हैं। आप जब हज़रत अब्दुल्ला इब्न जाफ़िर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पीछे पहुँचे हैं गवर्नर मक्का की तरफ से अमान लेकर और ख़त लेकर, तो उस वक्त आप इसरार किया कि आप रुक जाएँ, तो आपने फरमाया मुझे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़्यारत हुई है और आका ने मुझे एक ख़ास हुक्म दिया है, मैं उस हुक्म की तामील करूँगा, उससे पीछे नहीं हटूँगा। और जब वो पूछते हैं कि वो क्या है हुक्म, तो फरमाया वो मेरे लिए ख़ास है और मैं उसके लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दूँगा, मैं आका के फरमान से पीछे नहीं हटूँगा। ये उसकी रूहानी हिकमत है, यानी ये आलम इसबाब है। अहले कूफा के खाताना हज़रत मुस्लिम नकील को रवाना, ये आलम इसबाब है। वो जो असल लाइन है वो असल लाइन है और वो आपकी असल शान को वो उजागर करती है। शाह साहब ये ज़रा समझाएं, ये बारीक नुक्ता पीर साहब ने छेड़ दिया है और आप इसकी गुत्थियाँ ज़रा समझाएं। आप गौर फरमाइए, तकदीर और तदबीर ये इससे मसाला हट के हैं। यजीद को कहा कि तू हरकतें क्यों करता है, तो उसने कहा, अल्लामा शिबली नुमानी ने एक जगह लिखा है कि बनू उमैया का तरीक़ा ये था कि तकदीर का बहाना लेकर अपने यूप पर पर्दा डालते थे। आपकी जेब में से कोई 1000 रुपया निकाल ले और आप कमज़ोर हों तो, और कुछ दाद फरियाद भी ना हो, वो शख्स कहे कि तेरी तकदीर में ये लिखा था कि 1000 रुपये तेरे से छीने जाएंगे, तो आप नालिश नहीं करेंगे। ये बात को बदला गया है और एक मुसलसल तारीख़ है। बहुत एहतियात से लोग जो चालाक किस्म के हैं, अगर तकदीर ही की पाबंदी थी तो फिर इतना सब कुछ करना तदबीर किस ज़ुमरे में आएगा कि एक तकदीर का लिखा हुआ था हर शख्स ऐसा करता है। नहीं, ये बिल्कुल ऐसा नहीं है। वो जो ख़तमान की बात करते हैं कि अब्दुल्ला इब्ने जाफर ने गवर्नर मक्का से लिखवाया था, उनको ये मालूम था, उसमें उसने लिखा ये कि इमाम हुसैन तुम जहाँ पर जा रहे हो तुम इफ्तिराक और इंतशार से बाज रहो और तुम जो कुछ करना चाहते हो फसाद का रास्ता है। हाँ, मैं तुम्हें अमान दे दूँगा, ज़मान भी है कि तुम्हारे साथ कुछ नहीं होगा। इमाम हुसैन ने उस ख़त का जवाब लिखवाया और कहा तू किस इंतशार और इफ्तराक की बात करता है, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़र्जंद हूँ, हम वो हैं कि जो दीन को कायम करने वाले हैं, जो दीन को गालिब करने वाले हैं। और रही बात तेरी अमान, मैं तो अल्लाह की अमान में हूँ और जो अल्लाह की अमान में हुआ करता है उसे दूसरे की अमान की ज़रूरत क्या हुआ करती। मैं कॉलर ले लूँ जरा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन साहब हैं जी? शेख मोहम्मद जफर बात कर रहा हूँ, रेंजर हेडक्वार्टर लाहौर कैंट। जी जी शेख साहब फरमाएं जी। मैंने गाजी साहब से सवाल करना था। जी जी, पीछे भी एक दफा करबला का जिक्र आ रहा था तो उनमें हजरत कासम का जिक्र आया था कि शहीद चार, करबला में चार बेटे हैं, तो तीन का मैंने नाम पता करना है। आज इमाम आलिया मुकाम का जिक्र हो रहा है, तीन बेटों का पता करना है कि इमाम हसन के
तीन बेटे वो कौन से थे जो करबला में थे? ये शाह जी आप अपना पीर साहब आप बता दें सवाल का जवाब, इमाम हसन के कौन से बेटे वहाँ शहीद हुए थे हज़रत कासिम के अलावा, इस वक्त मेरे जहन में भी नहीं। जी नेक्स्ट, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी जनाब अली, अफजल हाशमी बोल रहा हूँ जी, भावलपुर से। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह हाशमी साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आप तो करबला मोहल्ला से होके आए, करबला मोहल्ला से आए, नजफ अशरफ से आए, बड़ी मुबारक। बड़ी ज्यादती हुई जी इस दफा, बड़ी रूहानी पर था। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, फरमाए कोई सवाल हाशमी साहब। आपके बड़े सलाम मैंने वहाँ दिए, बड़ी मेहरबानी, बड़ी कोशिश की आपकी बात भी डायरेक्ट करबला से करा दूं, लेकिन वहाँ वो कोई प्रॉब्लम था। कोई नहीं, हमारी रूह आपके साथ थी जी। हजूर आज ये है कि मैं एक तो मैं ये बात पूछना चाहता था जो उलमा कराम बताते हैं कि सरकार का इमाम हुसैन का काबा छोड़ना, उसकी एक क्या ये वजह थी कि या अगर मुझे कत्ल कर दिया जाए तो यजीद ये चाहता था कि एक तो ये कत्ल छूट जाएगा और दूसरी बात ये है कि मैं तो खाना काबा के तवाफ को बंद करा दूंगा इसी बहाने से कि ये देखे जी इमाम ज्यादा कत्ल हो गया और ये इमाम हुसैन को कत्ल शहीद कर दिया गया और इसी आड़ में जो है ये मैं ये जो बहुत बड़ी इबादत है इसको रोक दिया जाएगा, एक तो ये मैं मुझसे मैं पूछना चाहता ठीक, था ठीक, बिल्कुल। दूसरी ठीक बात ये है कि जब आप खाना का मक्का से रवाना हो गए तो कौन सी मंजिल थी जहाँ से आपने टर्न लिया कोफे की उसकी बजाय आप चले गए करबला, या खुद गए या उनको किसी ने रोका? ठीक है जी, मैं अभी पूछता हूँ। नाज़रीन किराम, सवालात बड़े अहम पूछे हैं अफजल हाशमी साहब ने, इसका जवाब लेंगे, लेकिन अब वक्त हो गया मुख्तसर सी ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन किराम, कॉलर्स के पहले जो सवालात हैं उनके मैं जवाब ले लूँ। जी मुफ्ती साहब, इमाम हसन के साहबजादे हज़रत कासम और उनके साथ अब्दुल्ला बिन हसन, हज़रत हुसैन बिन हसन और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, ये भी शरीक थे और रिवायत के मुताबिक हज़रत हसन मुसन्ना भी वहाँ शरीक थे। ठीक है जी, पीर साहब मक्का जो छोड़ा तो एक उसका मकसद था कत्ल छुप जाएगा, दूसरा ये था कि काबा का तवाफ बंद हो जाएगा, और तीसरा ये टर्न क्यों लिया कि जा कूफा की तरफ रहे और पहुंच गए करबला, मुख्तसर जल्दी जवाब। जी बेशक, हुजूर से ये ना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मक्का छोड़ने की जो चंद हिकमतें बयान की गई उसमें सबसे बड़ी हिकमत यही थी जिसकी तरफ आपने इशारा फरमाया था इंट्रो में कि उसने कमांडोज भेजे थे और उनकी तादाद 30 के करीब थी और उसका मकसद ये था कि वो यहाँ शहीद हो जाएंगे और कोई नामजद नहीं हो सकेगा। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मौक़िफ़ ये था कि अगर यहाँ ये शहादत होती है, चूँकि मंजिल करबला थी, दूसरा ये कि आप हरम का तकद्दस जो है वो पामाल नहीं करना चाहते थे। अच्छा। मदीना मुनव्वरा से भी इसीलिए निकले कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ऐ अल्लाह एक हरम तेरे खलील ने बसाया है, दूसरा हरम मैंने बनाया है, इसलिए मदीना और मक्का दोनों के तकद्दस को पामाल होने से बचाया। करबला की तरफ जाने की वजह जो है वो तो हुर बिन यजीद रिहाई का जो आता है दस्ता मुसल्ला 1000 सिपाह का, वो रास्ता बदलने पर मजबूर करता है ना कि आप कूफा ना जा सकें, ताकि वहाँ जो आपके बही ख्वाह कुछ लोग पकड़ कर कैद खानों में डाल दिए गए, जेलों में डाल दिए गए, कुछ तरगीब और तहरीस की वजह से उन लोगों को राय हक से दूर कर दिया गया और जो बाकी तो मामला आप अगर तो यहाँ फिर पीर साहब तकदीर का मामला है, तकदीर करबला में लिखी हुई थी जाना उधर ही था, आपने ये जो बात तकदीर वाली आपका एक नुक्ता निगार है, मैं एक सैयद साहब का अभी क्लियर कर दूं इजाजत नहीं, ये बाद में क्लियर, पहले सैयद साहब की बात मुकम्मल हो जाना, तकदीर रास में रह गई। भाई साहब अगर महज तकदीर ही की बात की जाए तो यजीद कहा गुनाह करता था, जब उससे कहते कि ये गुनाह क्यों करते हो कि मैं तो असल में खुदा की उम्मीद रहमत को सामने रख के ये करता हूँ एक बात, और अगर अल्लाह ताला गुनाहगार ख़त्म हो जाए एक नई कौम पैदा करेगा तो मैं तो अल्लाह के निज़ाम का एक हिस्सा बनता हूँ, तकदीर भी खुदा के निज़ाम का हिस्सा है और तदबीर भी खुदा के निज़ाम का हिस्सा है, लेकिन इंसान के ज़िम्मे है कि सारी कोशिश करना, और अगर तकदीर के आमाल को पूरा करना है तो उसमें एक शख्स वह है कि जो हक पे है और एक शख्स वह है जो बातिल पे है, महज तकदीर की कह के चूँकि तकदीर ही का था ये कुछ हो रहा था, तो फिर तदबीर के जो अजर व सवाब हैं
और जो राह रोशन लोगों के लिए तदबीर के लिहाज से आने वाले लोगों के लिए मुतय्यन करनी थी वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला का एक मौक़िफ़ है बाकायदा, और उस मौक़िफ़ पे वो इसरार करते हैं। आपने जवाबन ख़त क्या लिखा था? जवाबन आपने ये ख़त लिखा कि मैं आता हूँ, उसमें दो सामने आती हैं बातें। एक लोग ये कहते हैं कि इमाम हुसैन चाहते ये थे कि उन्हें इख्तदार मिल जाए, बाज़ लोग हज़रत अली के बारे में भी ये बात कहते हैं कि वो चाहते थे कि उन्हें इख्तदार मिल जाए। हालांकि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने 5 दिन तवक्कुफ़ फरमाया सैयदना इमाम उस्मान रज़ी अल्लाह ताला की शहादत के बाद, लोगों ने के जो साहिब मशवरा थे और असहाबुर राय थे अनसारो महाजरीन, उन्होंने ज़बरदस्ती हुज्जत के तौर पर अर्ज़ किया कि अगर आप खिलाफत को कबूल नहीं करेंगे तो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जिससे आप दस्तबरदार हो रहे हैं और इंदल्ला आप माखूज होंगे। बिल्कुल इसी तरह उन लोगों ने, कूफे के लोगों ने ख़त लिखे, जबरो इस्तिबदाद था और बहुत शुरू से चला आ रहा था, उसमें अकाबिर भी खामोश थे, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास जैसे लोग। अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर ने जब कहा कि आप क्यों ऐसा करते हैं, हरम को क्यों छोड़ रहे हैं, तो आपने फरमाया कि मैंने अपने वालिद से ये सुना था कि हरम में एक मेंढा ज़िबा होगा और उसकी वजह से कुछ तो खून होगा, मैं नहीं चाहता कि वो मेंढा मैं बनूं और मेरी वजह से हरम में कुछ तो खून हो। तो ये उनकी तदबीर थी, उनका फ़िक्र था, उनकी सलाबत राय थी, उम्मत को बचाना था, हरम शरीफ को बचाना था। यजीद ने आखिर में क्या किया? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद उसने काबतुल्लाह को आग लगवाई, मदीना तैयबा पे जुल्म किया और वहाँ की अफीफा पाकीज़ा औरतों की इज्जतों के साथ माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला और फिर माज़ल्ला। तारीख को आगे बयान करते हुए शर्म आती है कि मुसलमानों की खिलाफत के ख़त्म होने के बाद 60 साल में दीन के साथ इतना बड़ा मजाक हुआ और वो भी मुक्तदिर लोगों की जानिब से, लेकिन पूरी उम्मत खामोश थी। उस आलम में इमाम हुसैन अकेले उठे हैं और उन्होंने ये फरमाया कि मैं किसी को ये बात नहीं बताता, क्योंकि इतना जबरो इस्तिबदाद था और वो जबरो इस्तिबदाद बहुत पहले से शुरू हो चुका था। यजीद की बैत तो उसके तख्त आरा होने से पहले मुकम्मल हो चुकी थी। उसके बाद जब यजीद ने कहा कि इनकी बैत लो, या इनका सर पेश किया जाए या इनको गिरफ़्तार करके पेश किया जाए, तो मरवान ने बुलवाया, उनमें सब लोग शामिल थे, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास भी थे, इमाम हुसैन अकेले गए कि मैं बात को पूछ के आता हूँ। रात के 2 बजे के करीब बुलाया और कहा कि यजीद ने कहलवाया कि बैत की जाए, तो इमाम हुसैन ने इनकार फरमाया। मरवान ने कहा कि अभी बैत ले रुख्सत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इन्हें घर जाने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए, इनको यहीं शहीद कर दो। लेकिन वो चूँकि वो थोड़ा सा नर्म दिल था, इसलिए उसने ये मामले को पसे पुश्त रखा। मरवान की पूरी तरह से हरकत थी, आप इसे क्या कहते हैं, तकदीर का लिखा हुआ खुदा के प्रोग्राम में अपनी जगह मौजूद है, लेकिन क्या हम अपनी तकदीर को ख़त्म कर देंगे? ये जबरिया और कदरिया इसके दरमियान ही है ना बात। इमाम हुसैन जी साहब, तकदीर पर ही आज फिर जी चल पड़े हम। शायद आपका कि ये मोमिनाना फिरासत है कि आप शाह साहब से वो कुछ बातें सुनवा देते हैं ना हमें, जो आम औकात में सुनने को नहीं मिलती, ये आपका तदब्बुर है जी। कितना खूबसूरत कलाम फरमाया उन्होंने। असल बात ये है कि बिल्कुल बजा फरमाया, मैं इस हवाले से डॉक्टर साहब की, शाह साहब की बात की तायद करता हूँ कि तकदीर जो है ना वो अपनी जगह अब पे होती अटल है, तदबीर अटल है, तदबीर और तदबीर के हवाले से कोशिश मेहनत ये अपनी जगह पे है। अल्लाह जल्ला मजदुल करीम ने लोहे को पैदा फरमाया, लोहे को पैदा फरमा कर इंसान को हथियार औजार बनाने की तौफीक अता फरमाई, लेकिन साथ ही अपनी हादी और इल्हामी किताबें भेजकर कत्ले इंसानी से मना फरमाया। यानी जो कुदरत कामिला ने अहकाम दिए हैं उन अहकाम की पाबंदी बंदा मोमिन के लिए लाजिम है। अगर वो नाहकाम से सरे मुँह इनहराफ करता है तो फिर जैसे किबला ने फरमाया बहुत बड़ी बात है कि कत्ल करने वाला ये कहेगा कि ये इसकी तकदीर में लिखा हुआ था। कातिल को यह हक नहीं है ना उसे इसका रिलीफ मिलता है कि वो ये कहे कि इसकी तकदीर में है। आप खुद कुर्सी इंसाफ पे रहे हैं, कातिल को इसका कभी हक नहीं मिलता। मकतूल ये कह सकता है कि ये मेरे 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 बाप की तकदीर में था, फलां की तकदीर में था, कातिल को यह हक नहीं पहुंचता। ये मैं ये अर्ज करना चाहता था। वैसे मैं मुताबकत पेश कर सकता हूँ अगर आपकी इजाजत हो। मुफ्ती का काम ही ये होता है कि मसला हल करना। हाँ जी, जो मुश्किल सवाल है पीर साहब की, बड़े नाजुक और बड़ी मुश्किल ये है। घाटी अर्ज करूँ इससे कबल जो पीर साहब ने गुफ्तगू फरमाई, फिर सैयद साहब ने फरमाई, अगर हम तकदीर की तारीफ कर लें तो सारा मसला ही हल हो जाएगा। तकदीर की तारीफ ये है कि बंदा अपने कस्ब
अपनी राय और अपनी मर्ज़ी से जो इकदामात करता है, अल्लाह ताला आलिमुल गैब है, उसने अपने इल्म की बुनियाद पर वो सारा कुछ पहले लिख दिया है। ठीक है, ये है तकदीर। वाह, ऐसा नहीं है कि जो अल्लाह ने लिखा पहले है तुम उसके मुताबिक हम मजबूर हैं वही करेंगे, बल्कि जो हमने अपनी मर्जी और मंशा से करना था अल्लाह ताला ने वो पहले लिखा। लिहाजा यजीद ने अपने बद आमालियाँ जो कि उसको उस पर गुनाह है, क्योंकि उसमें उसकी मर्जी राय और उसकी मंशा उसको इख्तियार था। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बातिल हाकिम के सामने जो अलम हक बुलंद किया और उस पर इस्तिकामत इख्तियार की और अपनी जो सही राय थी उससे पीछे कदम नहीं उठाया, उन्हें इस पर अजर है। और ये अजर इसीलिए है कि उन्होंने अपनी राय से, अपनी मंशा से और अपनी मर्जी से इस राह इस्तिकामत को, राह अजीमत को इख्तियार फरमाया। अब चल पड़े जी मक्का से, ज़रा तारीख। इमाम अली मकाम मक्का से तशरीफ ले गए, कुछ वजूहात बयान हो गईं। एक वजह यह भी है कि अहले कूफा के खतूत, उनके अमायदीन का आना, उनका बार बार अर्ज करना कि हमें आपकी तरबियत की ज़रूरत है, आप अपना फ़र्ज़ मनसबी अदा फरमाते हुए हमारे पास तशरीफ़ लाएं। तो इमाम अली मकाम ने उसके बाद इमाम मुस्लिम बिन अकील को भेजा, उन्होंने भी वहाँ के हालात की तस्दीक की और उन लोगों के जो हालात थे और उनकी जो प्यास थी, जो उनकी तलब थी, उस सब का ज़िक्र किया। तो अब मैं पूछना चाहता हूँ इमाम हुसैन के लिए इसके सिवा और कौन सी राह थी, लिहाजा आपने जाना इख्तियार फरमाया। और दूसरी बात यह है कि इमाम अली मकाम ही तो थे जिन्होंने यजीद की जो गंदगी थी और जो उसके बुरे यजीद को ललकारा, यूं कहना चाहिए ललकारा, कोई खड़ा ही नहीं हो सकता था, खड़ा ही नहीं, बड़ा जोर, बल्कि यजीदियत को ललकारा, वो अकेला तो नहीं था, नहीं। उसके पुश्तिबान बहुत ज्यादा लोग थे और आपको मालूम है उसका ननियाल ईसाई था और बहुत पहले से जो हुकूमत के बड़े लोग थे मुशीरान में, वो बड़े बड़े ईसाई लोग शामिल थे और उसको थपकी देने वाले थे। और मक्का मुकर्रमा में जब वाक़ हर्रा हुआ तो बहुत सारे ईसाई थे, तभी तो इतनी बेअदबी की, वरना ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने वाले के दिल के अंदर रोशनी कुछ तो उतरती। वो पीछे एक यहूदी और ईसाइयों की पुरानी साजिश थी, इसमें देखेंगे आप जी मुफ्ती साहब। ठीक है जी मुफ्ती जी, इमाम अली मकाम बहरहाल अपने साथियों के साथ रवाना हुए। इंतहाई जोहरा गुदाज और तकलीफ दे बात यह है कि 8 ज़ुलहज थी और 8 ज़ुलहज योम तरविया हुज्जाजे किराम सब के सब मीना में आ जाते हैं और आमाले हज अदा करते हैं। और गाजी साहब इससे भी बढ़कर सदमे की बात यह है कि खुद इमाम अली मकाम भी एहराम से थे, होई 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 होई, और आपने एहराम की हालत, एहराम की हालत में हज के इरादे से थे, लेकिन यजीद के जासूसों के आने की खबर की तस्दीक हो चुकी थी। तो फिर इमाम और तो आपके जहन में वो था कि रसूल करीम मेरे नाना ने फरमाया है कि एक शख्स के जरिए से मक्के के हुरमत को पामाल करने की कोशिश की जाएगी। आपने फरमाया मैं वो शख्स नहीं बनना चाहता, आपने एहराम उतारा, उसका दम अदा किया। फिर बगावत तो आपने की नहीं, आप तो एहराम बांध दिया, आपने जो शख्स एहराम बांधता है वो बगावत कहां से करेगा। आपने एहराम की हज की कुर्बानी पेश की और अपने जज्बात, अपनी कैफियात और एहसासात को कुर्बान कर दिया। और ये सब क्योंकि पूरी दुनिया से हुजाज वहाँ जमा है, कितने दर्द के साथ और किस कदर अट्रैक्शन के साथ इमाम अली मकाम अपने तमाम खान वादे को लेकर, और अकेले इमाम अली अगर, मकाम अगर अपना मुफ्ती साहब जी इमाम पाक खड़े जाते हैं हरमे पाक में जी हाँ, जिनको तारुफ था दुनिया जानती थी, जिनको नहीं था कहते कि मैं रसूल अजम का नवाज़ा। बिल्कुल बिल्कुल, ये यजीद है, पलीद है, इसके ख़िलाफ़ मैं जंग करने के लिए जा रहा हूँ, आओ मेरे साथ चलो। मेरा ईमान है कि लाख तो कम से कम ना अगर होता तो 50,000 बंदे निकलते, और यजीद इतना बुज़दिल था अगर 50,000 बंदे निकला तो ये भाग जाता। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर अकेला लड़ा है कितने दिन, लेकिन गाइस साहब ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बहुत बसीरत है और उस बसीरत तक कोई भी नहीं पहुँच सका। वो बसीरत पता क्या थी कि हज क्या है, दीन का रुकन है और एक साल बाद और पूरी दुनिया से मुसलमान इकट्ठे होते हैं कि उस मौके को अगर जंग में लाके पामाल कर दिया जाए तो दीन का एक रुन मुनहदिम होता है। उससे बचने के लिए इतनी बड़ी फिरासत कौन लेके आएगा, अरब में जहां मिसवाक नहीं काट सकते। इस्लाम पर एहसान था,
उस वक्त कुछ ममालिक में मुसलमानों की अफवाह जंगों में मसरूफ़ थी। अगर अब बाहमी लड़ाई शुरू हो जाती, अब ज़ाहिर बात है इमाम अली मकाम अपने हमराह लेकर एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर निकलते तो यजीद के भी कुछ निकलते, अब जंग होती तो कितने मुसलमानों का खून बहता, इस्लाम के अंदर बहुत ज़्यादा इफ्तराक पैदा हो जाता। तो इमाम अली मकाम ने दरअसल अपनी बसीरत और फरासत के ज़रिए से इस्लाम पर एहसान किया, आने वाली सारी उम्मत पर एहसान फरमाया, और आपने ख़ुद अपने को और अपने तमाम खानवादे को कुर्बानी के लिए पेश फरमाया। सुभान अल्लाह। बहरहाल इमाम अली मकाम अकेले ही आराम नहीं उतार रहे, बल्कि अपने तमाम जो आपके साथ खवातीन थी, दीगर रफ़क़ा थे, सब ने एहराम उतारा, हज की कुर्बानी पेश की और आप चल पड़े। अब रस्ते में तकरीबन 18 मंजिल थीं, एक मंजिल से दूसरी मंजिल के दरमियान तकरीबन 19 किलोमीटर का फासला है। ये सफ़र पैदल है, कुछ सवारियां हैं, ये जारी और सारी है। रस्ते में बड़े बड़े मोतमद और मोतबर और मुअज्जज लोगों से मुलाकातें हुईं। आप रास्ते में तशरीफ़ ले जा रहे हैं तो पीछे से थे अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने अपने साहिबजादगान भी भेजे हज़रत औनो मोहम्मद को, वो ख़त भी लेकर आए अपने अब्बा जान का, और उसमें यह तलकीन भी थी कि आप वापस तशरीफ़ लें और अगर वापस आने का इरादा नहीं कर रहे तो मेरे बेटों को भी अपने साथ कबूल फरमाएं। वो खुद क्यों नहीं शरीक हुए, इसलिए कि वो शदीद अलील थे। हाँ, वो तो उनकी आँखों का भी बड़ा मसला। आगे बढ़े, एक मंजिल पर फरजदक शायर से मुलाकात हुई, जिसने कूफा वालों के हाल की खबर पेश की कि उनकी तलवारें यजीद के साथ हैं, दिल आपके साथ हैं। यानी इमाम साहब को यहाँ इतला मिल चुकी थी कि अब वहाँ क्या चल रहा है, लेकिन आपने जब राह अजीमत में कदम उठा दिया था और आपका जो मिशन और वीजन था वो बहुत बुलंद था और कयामत तक आने वाली उम्मत का सोच रहे थे, इसलिए अब आप अपनी जान की वजह से वापस नहीं पलटना चाहते। मुफ्ती साहब आपका बहुत शुक्रिया, डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया, पीर साहब आपका शुक्रिया। मुझे मुख्तसर सी ब्रेक लेनी है, नाज़रीन इकराम इंतहाई मुख्तसर ब्रेक, आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन इकराम, आज के सवाल का वक्त हो गया, हम हर रोज़ आपसे सवाल पूछते हैं, जो सही जवाब दें नाज़रीन में से उनको हम गिफ्ट पेश करते हैं किसान ऑयल की जानिब से। आज का सवाल, सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किस सने हिजरी में मक्का मुकरमा से कूफा की तरफ रवाना हुए? गुज़श्ता सवाल जो हमने आपसे पूछा था, हुजाज करयाम मैदान अरफात में 9 ज़िलहज को जमा होते हैं, खुश नसीब हज़रात जिन्होंने सही सबसे पहले जवाब दिए, फ़ख्र जमान गुजरांवाला, अदनान खान खानपुर, मिसेज़ नज़ीर फैसल आबाद, डॉक्टर आमिर शहजाद पाकपतन, रिजवान अरशद सियालकोट, फ़याज अहमद सरगोदा, अल्ताफ़ हुसैन उकाड़ा, मोहम्मद आसिफ कोट अद्दू, राना मोहम्मद उस्मान लाहौर, असद अली मियाँ चन्नू, शहजाद अली जंग, शाहिदा बीबी जेहलम। किताब शिफा से नुस्खे का भी नाज़रीन का वक्त हो गया, यरकान का रूहानी इलाज, अगर किसी शख्स को यरकान हो गया हो तो सूरतुल बय्यना लम याकुनिल लज़ीना काफ़रू, ये पारा नंबर 30 में है, लिख कर मरीज़ के गले में डालें, इंशाअल्लाह यरकान का मर्ज़ जाता रहेगा। ये मुजरब अमल है, शत या अवलो आखिर, कम अज़ कम 11 मरतबा कोई भी दुरूद पाक जो आपको आता हो ज़रूर पढ़ें। सैयदना इमाम हुसैन सैदुशहदा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, लोगों जूद व सखावत करने वाला सरदार करार पाता है और बुखल करने वाला जलील और रुस्वा होता है। नाज़रीन इकराम, अल्लाह करीम से दुआ है, अल्लाह ताला हमें हुजूर रहमत आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर मशरूत मोहब्बत और ला महदूद वफ़ादारी नसीब फरमाए। और नाज़रीन इकराम, नारा से पहले मैं चाहता हूँ कि मैं ज़रूर वो बात बयान करूँ जो मैं पाकिस्तान के रहने वाले फरजान जो हांगकॉन्ग में थे, जिस तरह उन्होंने मोहब्बतों का सबूत दिया, मैं जिस तकरीब में गया हूँ, नन्हे मुन्ने बच्चे, औरतें और बुज़ुर्ग और जवान, जिस जज्बे के साथ देख के फौरी तौर पे 92 का वो जो नारा पॉपुलर हुआ है, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्ला, हत्ता के जो सबसे बड़ी तकरीब हांगकॉन्ग में हुई 14 अगस्त की सुबह को, जिसमें कौंसल जनरल भी शरीक हुए और तमाम आबाएदीन वहाँ मौजूद थे, बच्चे थे, औरतें, बारिश में एक लम्हा के लिए कोई इधर उधर नहीं हुआ, बाल बराबर, शदीद बारिश थी इसके बावजूद खड़े थे। जब मैं रोस्टम पे आया तकरीर करने के लिए तो उन्होंने कहा सबसे पहले हमें नारा वो सुनाएं, तो मैंने 3 मरतबा नारा उनको सुनाया, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्ला, वहाँ जो पाकिस्तान कम्युनिटी के सदर थे जनाब इलियास साहब,
और वहाँ पे नवीद चांद साहब बहुत अहम शख्सियत हैं, उन्होंने बड़े फंक्शन आला पाकिस्तान के अरेंज कराए, कैसर कयूम चौधरी थे, कमाल के फंक्शन उन्होंने अरेंज कराए, जनाब ताहिर इकबाल साहब वहाँ के मशहूर सहाफ़ी हैं, और वहाँ पे चाचा राजा जो एक लोकल अखबार निकलता है उर्दू ज़ुबान में, वो वहाँ भी निकालते हैं, चाइना से भी निकालते हैं, इसी तरह तारक भट्टी साहब, अज़र भट्ट साहब, दीगर लोग थे। और उसके बाद फिर मैं चाइना गया जी, 14 अगस्त के बाद फिर मैं 16 को चाइना पहुंच गया, वहाँ भी पाकिस्तानी कम्युनिटी और वहाँ की वो जो ताजर बरादरी थी, चैम्बर ऑफ कॉमर्स उनके सदर थे चेयरमैन पाक चाइना बिज़नेस कम्युनिटी हाजी फिदा हुसैन, और वाइस चेयरमैन गुल मोहम्मद मिर्ज़ा, जल सेक्रेटरी मोहम्मद जावेद उर्फ पप्पू, और कौंसल जनरल जो थे उनके नुमाइंदे भी वहाँ मौजूद थे। बहुत खूबसूरत रात का अशाइया भी था यौम पाकिस्तान के हवाले से, जो इस आजिस को आता था वो मैंने उनको बताया। एक ख़ास बात ये थी कि एक नई लहर है और जो पाकिस्तान में तब्दीली आई उस पर बड़े खुश थे लोग, और मैं तो डर भी रहा था, उन्होंने इतनी बड़ी बड़ी तवक्कुआत वाबस्ता की हैं कि मुझे चाइना और हांगकांग का बिज़नेस कम्युनिटी जो थी वो कह रहे थे इंशाल्लाह पहले हम अपने मुल्क को छोड़ के यहाँ आते थे, अब हम पाकिस्तान की तरफ जाएंगे और पाकिस्तान भी इंशाल्लाह उसी तरह अमीर और कबीर मुल्क बनेगा, यहाँ के आवाम की किस्मतें बदल जाएंगी। इसलिए मैं हुक्मरानों से ये कहना चाहता हूँ, वो लोग बड़ी मोहब्बत, और मुझे एक बहुत दुख हुआ, वहाँ लोग बार बार मुझे सवाल पूछते थे, यहाँ के एक सियासतदान ने कहा 14 अगस्त को नहीं मनाना चाहिए, लोगों ने इतने सख्त जज्बात का इजहार किया, उन्होंने कहा हम पाकिस्तान हमारी जान है, हम उससे मोहब्बत करते हैं, और 14 अगस्त को कोई बंदा ये कहे तो बहुत नाराज़ थे, हमें एहतियात करनी चाहिए, बड़े मुहिब वतन। मैंने छोटे छोटे पाकिस्तान वहाँ सारी इस सरजमीन पे देखे हैं, इंशाल्लाह ताला अल्लाह उनके जज्बों को सलामत रखे, उनको भी सलामत रखे। तैयार हो जाइए नारे के लिए ताकि फिर हम जनाब अलहाज अख्तर हुसैन कुरैशी से मनकबत सुन सकें, मेरे मेहमान नाजरीन सामईन मिल के, और हांगकॉन्ग में रहने वाले चाइना के वो लोग भी खुश हो जाएंगे। आज उनकी फरमाइश, उनके नाम है आज का नारा, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी कुरैशी साहब, सरकार का नवासा करबल को जा रहा है, सरकार का नवासा करबल को जा रहा है, नाना का जो था वादा उसको निभा रहा है, सरकार का नवा